गुड मॉर्निंग चिल्ड्रंस, वेलकम टू क्लास यूकेजी। इंग्लिश में आज हम आपको फोनिक साउंड ऑफ आई पढ़ाएंगे। BIN बिन, PIN पिन, WIN विन, SIP सिप, ZIP जिप, SIX सिक्स, HILL hill, ILL ill. Once again, BIN bin, PIN pin, WIN win, SIP sip, ZIP zip, SIX six, HILL hill, ILL ill. होमवर्क है आपका रीडिंग बुक पेज नंबर 10। इसमें देखिए बुक में पेज नंबर 10 आपको करना है। इसमें क्वेश्चन है लुक एट द पिक्चर्स एंड मेक वर्ड बाय एडिंग आई इन द सेंटर। आई जो सेंटर में है बीच में, इससे आपको वर्ड बनानी है। देखिए ब्लैक बोर्ड में जैसे ZIP जिप, PIN पिन, TIN टिन, BIN बिन, NIB निक। ये आपको बुक में करना है और सेंड करना है। उसके साथ नीचे है लुक एट द पिक्चर्स एंड कंप्लीट द सेंटेंस। आपको ये पिक्चर के द्वारा ये सेंटेंस कंप्लीट करना है। दे सिट SIT सिट अंडर द ट्री। रोहन हिट द मैन